गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस अभी मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ अभिषेक के घर से। और अभी हम जा रहे हैं संबलपुर घूमने के लिए। तो आज संडे भी है, तो आज घूम फिर के मस्त इंजॉय करेंगे। तो अभिषेक रेडी हो रहे हैं और मैंने इतने सारे सामान ले लिया है, बैग और यहाँ पे कुछ सामान है। और अभी अभिषेक रेडी हो रहे हैं, तो रेडी होंगे तब जाके हम ये मैंने जो DJI का एक्शन 2 कैमरा जो मंगवाया था, तो इसको आज हम हेलमेट पे लगा के देखेंगे तो ये कितना देर तक चलता है। तो इसको हम हेलमेट पे लगाएंगे। गाइस इसको देखें ना, दूर से बहुत ही अच्छा दिखता है, बट इसका एक प्रॉब्लम हो गया है, जो कि इसमें चेन लगता है ना, इसका जो रोलर होता है ये वाला जो बीच में लगा हुआ है, इसका कुछ रोलर ये देखो यहाँ पे निकल गया है, यहाँ का ऐसे ही है। तो इसका चेन पॉकेट पूरा टोटल लगेगा यहाँ से यहाँ तक, ये इतना खराब हो चुका है। गाइस अभी रेडी हो चुके हैं, तो अभी हेलमेट पे भी कैमरा लग चुका है। तो अभी चलते हैं अपने गिम्बल पे सेटअप करते हैं। गाइस अभी पेट्रोल पंप पहुंच चुके हैं और अभी पेट्रोल भरवा रहे हैं अभिषेक और मैं यहाँ पे पैदल जा रहा हूँ आधा रास्ता। यहाँ पे जियो पेट्रोल पंप है, हम आए थे यहाँ पे कॉफ़ी पीने के लिए, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अच्छा हम जा रहे हैं और मैं गिम्बल से अभी वीडियो बना रहा हूँ, तो थोड़ा अजीब सा लग रहा है। देख पा रहे हो इसका वीडियो क्वालिटी, थोड़ा सा ये मूव नहीं होता है, नहीं तो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है। गाइस यहाँ पे पेट्रोल भरवाने के लिए लाइन पे भी रहना पड़ता है। अभी देख पा रहे हो यहाँ पे लाइन पे खड़े हैं, यहाँ पे देखो। गिम्बल के बारे में मुझे इतना पता नहीं है, तो ये थोड़ा मेरे से कंट्रोल नहीं हो रहा है। देखो अभी लाइन पे लगा हुआ है इतनी सारी गाड़ी, ये देखो। तो हमें जाने में 1 घंटा लग जाएगा संबलपुर। तो अभी चलते हैं। गाइस यहाँ पे हम रुके हैं और अभी हम रेलवे क्रॉसिंग पे हैं। तो अभी हम जाएंगे डाइक के लास्ट में। पहले हमें जाना था सिटी के अंदर, तो हम लास्ट में जाएंगे। तो अभी हम डाइक के लास्ट में चलते हैं। तो और यहाँ का व्यू देखो, मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे ओवर ब्रिज बन रहा है और यहाँ पे फाटक है, ये रेलवे क्रॉसिंग। और हम यहाँ पे रुके हैं, अभी किसी को बुला रहे हैं। और यहाँ पे पहाड़ देखो, मस्त व्यू आ रहे हैं। गाइस मेरे साथ बहुत बड़ा पड़ गया। मैं चप्पल पहन के आया, जो चप्पल नहीं पहनना चाहिए था वो पहन के आ गया, और मेरा सैंडल घर पे रह गया। तो अभी नए चप्पल ले लेंगे बुल्ला में जाके। तो अभी चलते हैं बुल्ला। और यहाँ पे गेट भी लग चुका है, मेरे पीछे देखो। तो ऐसा ही कुछ होता है मेरे साथ, बट क्या करें। इस गिम्बल से वीडियो बनाना थोड़ा स्टेबल रहता है, बड़ी ये ज़्यादा हिल रहा है मेरे से। ऐसा करो तो ज़्यादा हिलता है, इसको ऐसे पकड़ के रखो। अभी तो फिलहाल मैं आपको पहाड़ दिखा दूँगा, मस्त लग रहा है। हमें रास्ते में हायाबुसा दिख गया, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी बहुत ही तगड़ा साउंड है उसका। अभी आगे जा रहा है, देखो वो वाला एक सुपर बाइक आई। एकदम डर तो लगता है, बड़ी गाड़ी रखे हैं तो बात करने में थोड़ा डर लगता है मुझे। बहुत ही तगड़ा साउंड आ रहा है। ये हार्ली डेविड।
गाइस अभी हम मार्केट में आ गए हैं चप्पल लेने के लिए। जूते नहीं लेंगे, एक सैंडल ले लेंगे। तो यहाँ से देखते हैं अच्छे वाले सैंडल। ये बुल्ला एरिया, चप्पल दुकान तो दिखाई नहीं दे रहा। बहुत ज़्यादा दुकान बंद है और संडे है ना तो बंद ही है। यहाँ पे मार्केट लगा हुआ है। 3 सुपर बाइक देखी, बहुत ही अच्छा लगा। हम डाइक के साइड जाएंगे तब दिखेगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। पहले हम चप्पल ले लेते हैं। चप्पल दुकान अभी तक नहीं मिला हमें। इस साइड तो नहीं मिला, अभी दूसरे साइड जा रहे हैं, देखते हैं वहाँ पे मिलता है कि नहीं। भाई हमें चप्पल दुकान दिख गया है तो यहाँ पे है, तो अभी चप्पल लेते हैं। भाई अभी मैंने चप्पल ले लिया, ये वाला मस्त लग रहा है। तो अभी चलते हैं। अरे ये गिम्बल है ना, काम नहीं करता है कभी कभी। तो अभी मैंने चार्जिंग पे लगा दिया था तो अभी काम कर रहा है थोड़ा बहुत। हम देवरीगढ़ पहुंच चुके हैं और यहाँ से लास्ट होता है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ क्योंकि मैं भी पहली बार यहाँ पे आया हूँ। बस यहाँ पे इतने सारी चीज़ें आप देख पाओगे इस जंगल सफारी के लिए। यहाँ गाइडलाइंस लिखा हुआ है। तो अभी हम यही से घूम के जाएंगे। ये है सेंचुरियन। और ये जगह लास्ट होता है और यहाँ पे जंगल सफारी भी कर सकते हैं। तो अभी मैं एक पार्किंग एरिया में हूँ और मेरे पीछे देखो इतने सारी गाड़ियाँ पार्किंग पे लगे हुए हैं। देखो ये गिम्बल लेके एक बार काम भी नहीं करता है तो थोड़ा मुश्किल होता है बनाने में। तो अभी मैं फ़िलहाल जो जंगल सफारी जाता है उसी रोड के साइड में हूँ। तो अभी हम आपको और चीज़ें दिखाएंगे, बट जाने के बाद, यही से जाने के बाद घूम के फिर जाएंगे जब मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ और चीज़ें, यहाँ का व्यू कैसा है। तो यहाँ पे गाइस यहाँ पे कुछ ऐसा है जो पूरा पार्किंग एरिया। तो ये है, यहाँ से हम आए थे इसी रोड से। तो यहाँ पे एक बड़ा सा पेड़ है, कौन सा पेड़ पता नहीं। गाइस अभी हम यहाँ से जा रहे हैं और मैं आपको रास्ते में व्यू कैसा है मैं आपको दिखाऊंगा। तो हम चलते हैं अभी। तो ये है लास्ट एरिया था। तो अभी हम जाएंगे, फिल्म देखेंगे कौन सा टॉपिक पे लगा है, कौन सा फिल्म लगा हुआ है। चलते हैं। हम डाइक से बाहर आ चुके हैं और ये है डाइक एरिया। तो अभी हम जा रहे हैं सीधा संबलपुर और मैंने आपको थोड़ा बहुत तो दिखा दिया। और एक दिन और आएंगे, हम देवरीगढ़ जाएंगे, वहाँ पे हम जंगल सफारी करेंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो भाई अभी अभिषेक चले गए हैं और मैं अभी गाड़ी में बैठा हुआ हूँ। हाय बोल दो। हाय। तो ये है इनका गाड़ी। तो अभी सुपर बाइक 3-4 आ रहे हैं तो हम वेट कर रहे हैं यहाँ पे। हेलो। तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। भाग गए तुम। अभिषेक को यहाँ पे रुकने को कहा था बट वो आगे चले गए, फिर वापस आएंगे यहाँ पे टर्निंग में। तुम कहाँ प्लेंटर में भाग गए? और एक गाड़ी आया, वो आएगा, वो आएंगे, वो आ रहे, वो लोग लेट में आएंगे। ये कौन सा गाड़ी है? R1 है। R1 मैं भेज दूंगा तुमको, एयर ड्रॉप कर दूंगा। भाई यहाँ पे बैठते बैठते आधा घंटा हो चुका है, अभी तक नहीं आए हैं सुपर बाइक। आ गए गाइस, अभी सुपर बाइक आ गए हैं, जितने भी सुपर बाइक गाइस चेक करो। फॉर्च्यूनर है। गाइस अभी सुपर बाइक आगे आगे जा चुके हैं तो हम उनके पीछे पीछे जाएंगे।
बहुत साउंड आया, बहुत तगड़ा सा। तो कहाँ रुकेंगे? प्लानिटोरियम फोन करेंगे हम, भगा दिए पूरा। बंद कर दो। सुपर बाइक तो चला गया। अभी अभिषेक यहाँ पे आएंगे तो हम जाएंगे, तो देख के बहुत ही अच्छा लगा। एक मीटअप हो गया हमारा, तो मैंने बातचीत तो उतना नहीं की, तो भैया बात ज़्यादा की। चलो कहाँ पे जाना है? अभी यहाँ पे बातें कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे आराम से बैठा हूँ। तो अभी देखते हैं कितना देर रहते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे एक पार्क है। अभी तो बहुत अंधेरा हो चुका है। अभी हम यहाँ से निकलेंगे और आधा घंटा के बाद। तो यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो मैं थोड़ा साइड में हो चुका हूँ। तो यहाँ पे इतना बड़ा सा पार्क है। अभी बातचीत हो चुकी है, तो अभी चलते हैं यहीं से। तो और हमें भी जाने में लेट हो जाए, और हम फिल्म देखना चाहते हैं बट फिल्म नहीं देखेंगे, तो यहीं से जाएंगे हम घर। तो अभी हम संबलपुर पहुंच चुके हैं, और अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो रखा है। देखो दूर तक है पूरा, से रुक के जाना पड़ रहा है। यहाँ पे 5-10 मिनट रुकना पड़ेगा, शायद नहीं रुकना पड़ेगा। ऐसे ट्रैफिक में चलना ही मुश्किल हो जाता है। राइट लेंगे ये से। इतना ट्रैफिक। हम सिटी के अंदर जा रहे हैं अभी, यहाँ पे तो और भी ज़्यादा ट्रैफिक होगा, तो यहाँ से हमें देख के जाना होगा। वैसे भी हम यहाँ पे रुके हैं, कुछ खा लेते हैं, उसके बाद चलते हैं घर। तो इस यहाँ पे तो खाने का मेला लगा हुआ है, तो हम बाहर जाके कुछ खा लेंगे। तो अभी बाहर चलते हैं, नहीं खाई यहाँ पे कुछ भी। भाई अंदर तो और भी ज़्यादा ट्रैफिक हो रखा है। मैं दिखाता हूँ आपको, देखो इतना ट्रैफिक दूर तक है पूरा। ट्रैफिक को कोई फॉलो नहीं कर रहा, जिसकी मर्जी जहाँ चाहे वो चाहे वहाँ भी चले जा रहे हैं। ऐसे ट्रैफिक ख़त्म नहीं होगा 10-11 बजे तक। तो अभी हम धीरे धीरे यहीं से जा रहे हैं। रास्ते में कुछ देखिएगा तो खा लेंगे। साइकिल से ये बैटरी वाला है, हाँ? इतना स्पीड कैसे जाए? पेडल में मार सकते हो भाई, ये भी चल सकता है। जहाँ भी देखो बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो हम जा रहे हैं किसी ऐसे जगह पे जहाँ पे मतलब कम भीड़ हो। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो हम रुक भी नहीं रहे और बस जा रहे हैं। तो जहाँ ज़्यादा कम भीड़ होगा वहाँ पे रुकेंगे। तो वैसे अभी हम संबलपुर से मानेसर आ चुके हैं, और यहाँ पे हम चाउमीन ऑर्डर दे दिए, तो अभी चाउमीन खाएंगे। और अभी बज रहे हैं 8, तो हमें 9 बजे के अंदर पहुँचना है। वैसे अभी चाउमीन भी खा लिए, तो अभी हम जा रहे हैं सीधा घर। तो घर पे मिलते हैं। वैसे अभी घर पहुँच के अभी करते हैं वीडियो एडिटिंग। वैसे मेरे आते हैं तो सब लोग सो गए हैं, तो मैं भी सोने चलता हूँ और वीडियो एडिटिंग करता हूँ सोते सोते। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ब्रेक न्यू ब्लॉग मिलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।